तो हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में आप सभी को बताएंगे कि अगर आपका भी मोबाइल की आवाज़ नहीं आ रहा, जैसा कि आप कोई भी मूवी या गाना सुनते हो तो आपका स्पीकर से आवाज़ ही नहीं आता है, या आपके पास कोई कॉल करता है तो आवाज़ ही नहीं आता, तो ये प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व करोगे आज की इस वीडियो में यही बताने वाले हैं। चाहे आपके पास कितना भी पुराना फ़ोन हो, आप सारे फ़ोन में आप ये सेटिंग करोगे तो आपका मोबाइल की आवाज़ दोगुना बढ़ जाएगी। तो वो सेटिंग क्या है, इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि नए नए इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचता रहे। तो सिंपली दोस्तों, आपको फर्स्ट सेटिंग करनी है, जैसा कि आपको वॉल्यूम बटन को यहाँ पे दबाना है। उसके बाद यहाँ से थ्री डॉट के ऑप्शन पे आपको क्लिक करके और यहाँ से देख लेना है ये सारा यहाँ पे बढ़ा हुआ है कि नहीं। नहीं बढ़ा होगा तो इससे भी आपका ये प्रॉब्लम आ सकती है। तो दोस्तों, आपको यहाँ से पूरा यहाँ पे फुल यहाँ पे कर देना, जैसा कि यहाँ पे इसको फुल कर देना है। जैसा कि यहाँ से देख सकते हैं दोस्तों, मैं फुल कर देता हूँ। देख सकते हैं दोस्तों, ये सारा फुल करके उसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ से बैक करके उसके बाद आपको क्या करना है, अपने सेटिंग को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे मोबाइल की सेटिंग ओपन हो जाएगी। आपके पास कोई भी फ़ोन हो, आप सारे फ़ोन में यहाँ पे सेटिंग कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं साउंड एंड वाइब्रेशन का, जैसा कि आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे इस तरीके से आ जाएगा। तो दोस्तों, आपको यहाँ पे देख लेना है कि आपका यहाँ पे ये सारा यहाँ पे फुल है कि नहीं। यहाँ पे बढ़ा लीजिएगा, अगर नहीं होगा तो यहाँ से आपको इसको सारा को यहाँ से बढ़ा लीजिएगा, जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों। यार बढ़ाने के बाद उसके बाद आपको क्या करना, दूसरा सेटिंग कर लेना है। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, डू नॉट डिस्टर्ब, तो आपको इस पर क्लिक करके उसके बाद यहाँ से दोस्तों बाय डिफ़ॉल्ट आपके फ़ोन में ये ऑन रहेगा, जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं डू नॉट डिस्टर्ब। तो जैसा कि ये ऑन रहेगा तो इसके कारण भी आपकी मोबाइल की आवाज़ यहाँ पे स्पीकर में आवाज़ नहीं आती होगी। जैसा कि गाना सुनते मूवी देखते हो या आपके पास कोई कॉल करता है तो यहाँ से पता ही नहीं चलता, थोड़ा भी पता नहीं चलेगा अगर आपके फ़ोन में ये ऑन रहेगा। तो सिंपली दोस्तों, ये ऑफ कर देना, इस पर आपको क्लिक करके ये ऑफ कर दे दीजिएगा। उसके बाद आपके मोबाइल की आवाज़ यहाँ से बढ़ जाएगी। अब दोस्तों, आपको एक्स्ट्रा एक सेटिंग बता देता हूँ। जैसा कि आपको क्या करना है, आपको प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च बार पर क्लिक करके और यहाँ पे सर्च कर लेना है वॉल्यूम बूस्टर। जैसा कि यहाँ पे सर्च करने के बाद यहाँ से इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पे देख सकते हैं, इसको मैं पहले से डाउनलोड करके रखा हूँ, तो सीधे ओपन कर देते हैं। जैसा कि यहाँ से ओपन कर दिया। ओपन करने के बाद यहाँ पे फुल स्क्रीन में यहाँ पे आपके डिस्प्ले पर यहाँ पे शो नहीं होगा, जैसा कि इसी तरीके से आपको शो होगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे सेटिंग वाला एक लोगो होगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे इस तरीके से आ जाए। तो दोस्तों, यहाँ से देख सकते हैं दोस्तों, सेटिंग वाला ऑप्शन आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसा कि हम क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ से दोनों ये ऑन रहेगा, जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, मिनिमम अलाउड बोस्ट वाला ऑप्शन होगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, आपको यहाँ पे 60% के यहाँ पे टिक रहेगा। तो सिंपली दोस्तों, आपको यहाँ से 60 करना है, नहीं तो आपको यहाँ से 70-80 कर दीजिएगा, या 90 या 100 कर दीजिएगा ना, तो आपका यानी कि मोबाइल की स्पीकर फट सकती है। तो दोस्तों, आप गाना सुनकर यहाँ पे ट्राई कर लीजिएगा। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, 60 पर यहाँ से आपको सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद यहाँ से बैक करना है। बैक करने के बाद आपको क्या करना है दोस्तों, इसको 100 रख लेना, वॉल्यूम को यहाँ से 100 कर देना है। बूस्ट को आपको कितना करना है, 20%, जैसा कि यहाँ से 20 कर देना है। जैसा कि यहाँ पे 20 कर देना। उसके बाद आप सुनिएगा गाना, तो आपको यहाँ पे बढ़ जाएगा गाना का आवाज़। यहाँ पे स्पीकर आपके गाना में आवाज़ नहीं आता था, मूवी सुनते थे वो देखते थे, आवाज़ नहीं आता था, यहाँ से बढ़ जाएगा। अगर आपको थोड़ा यानी कि आवाज़ कम लगता होगा तो यहाँ से 30 कर दीजिएगा, जैसा कि यहाँ पे इस पर 30 कर दीजिएगा। उसके बाद आप सुनिएगा तो आपके मोबाइल की आवाज़ दुगुना बढ़ जाएगी। आपको ये सेटिंग कर लेनी है। आप अपने फ़ोन में, चाहे आपके पास कोई भी फ़ोन हो, अगर आप लोग ये सेटिंग कर ले तो आपके मोबाइल की आवाज़ दोगुना बढ़ जाएगी। तो वीडियो चल रही तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।